का मौका दिया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। श्री कोता प्रभाकर रेड्डी। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। डिमांड्स ग्रांट्स के ऊपर बात करने का मौका दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। इन फैक्ट विथ मच कंसिडर्स आई एम टू से दैट मेनी रेलवे प्रोजेक्ट्स रिक्वेस्टिंग द पर्टेनिंग टू अवर तेलंगाना स्टेट वेर सबमिटेड बाय द हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर श्री चंद्रशेखर राव गारू, द हॉनरेबल प्राइम मिनिस्टर एंड आल्सो टू द हॉनरेबल रेलवे मिनिस्टर, बट नथिंग हैपेंड सर। द सेंटर डिड नॉट कंसिडर द रिक्वेस्ट्स ऑफ द स्टेट ऑफ तेलंगाना ఆ న్యూలీ రైల్వే లైన్స్ లైక్ కాజీపేట్ హుజూరాబాద్ కరీంనగర్ ఆర్మూర్ నిర్మల్ ఆదిలాబాద్ మణుగూర్ భూపాలపల్లి అండ్ రామగుండం జడ్చల్రా నంద్యాల మంచిర్యాల్ ఆదిలాబాద్ వయా ఉట్నూర్ హైదరాబాద్ కాజీపేట్ గద్వాల్ మంచిర్యాల బోధన్ బీదర్ అండ్ జైరాబాద్ టు సికింద్రాబాద్. దేర్ వాజ్ నో అనౌన్స్మెంట్ ఆఫ్ కాజీపేట్ కోచ్ ఫ్యాక్టరీ, నో న్యూ రైల్వే డివిజన్, న్యూ ట్రైన్స్, new railway lines and no new allocation except for the modernization of the electrification of the old lines. There is no mention of bullet trains and the high speed trains to metropolitan city like Hyderabad. Ministry of Railway already proposed high speed trains for the Hyderabad to Mumbai, but no progress. Need to expedite development of satellite terminals of the Cherlapelli station to set up a new or upgraded railway degree college in the Sikindrabad as railway university and to be set up upgrade modernization to develop the railway sports stadiums in the Telangana state. As the state is having huge talent sportsmen in all fields, overall the center has meted out great injustice and the shown discrimination of the Telangana while the deplorable. Our constancy in Medak constancy, there is need to expedite the railway lines in Patancheru, Sangareddy and Jogipet, Medak covering 95 kilometers in the Telangana state, which is the prominent industrial area and the having SEZ, which is to be more focused and the pending since more than 3 years. We request the government to take up projects on top priority. Sir, there is need for the construction of the new RUB to Tellapur village and Ramachandrapuram mandal. Need to be construction of the platform in Chegunta and Vadiyaram railway stations and need to be redesigned or need to be modified and the existing platform is not covered in the passenger board to board trains at the stations. Need to set up quality control check at Medak railway stations. This is the new railway line. Need to be expedite the piece of work Manorabad Kottapelli railway track. Nagulapelli railway station need to be redevelopment satellite railway station on the Mumbai route. New railway booking counters at Chegunta Vadiyaram railway stations to meet the passengers demands. There is a dire need to be constructions of a rail overbridge at level crossing number 228 Chegunta to Medak Road, particularly Medak Parishad Mandal complex, which is important as heavy vehicles traffic passes in the road, and also ROB Akkannapet. Sir, it is a known fact that 60% of the revenue of South Central Railway is coming from the state, of which 80% revenue from coming from the four
नॉर्थ तेलंगाना डिस्ट्रिक्ट्स एंड ड्यू टू लॉट ऑफ लोकल लॉट ऑफ कोल एंड द सीमेंट फैक्ट्रीज इन तेलंगाना सब्सटेंशियल रेवेन्यू कैन बी जनरेटेड थ्रू फ्राइट चार्जेस डिस्पाइट द ऑल दिस वी आर अनेबल टू अंडरस्टैंड वाई द मिनिस्ट्री रेलवे इज गिविंग स्टेप मदरली ट्रीटमेंट टू द तेलंगाना रेलवे प्रोजेक्ट सिंस डिकेड्स वी स्ट्रांगली डिमांडेड द सेंटर टू एंड डिस्क्रिमिनेशन पॉलिसी एंड द स्टेप मदरली ट्रीटमेंट टूवर्ड्स तेलंगाना. अपना मंत्री जी भी इधर ही है. एक हमारा रिक्वेस्ट है वैष्णवी जी को, ये हर जगह पे हमारा कॉन्सेंस में नहीं, तेलंगाना में आप आर ओ भी बना रहा, आर यू भी बना रहा. आर ओ भी थे स्टेट गवर्नमेंट का ही, वो शेयर भी पूछ रहा आप लोग, मतलब हर जगह पे बहुत दिक्कत हो रहा. तीन चार जगह पे थे हमारा पार्लियामेंट कॉन्सेंस में, एक छेगुंटा में, एक वडियारम में है, एक अक्कन्नापेट में, एक नागुलापल्ली में. इस जगह पे बहुत ट्रैफिक रहता, अंडरपास बनाने का भी मौका नहीं मिलता क्योंकि वह पूरा डाउन लेवल में है जमीन. मेरा रिक्वेस्ट ये है, मैं कई सालों से कई दिनों से मैं यही रिक्वेस्ट आपसे पूछना चाह रहा हूँ, मगर ये स्टेट गवर्नमेंट का सेंट्रल गवर्नमेंट का बीच में पब्लिक सफर हो जा रहा सब, ये कैसा भी आप ये नया साल में ये नया सिस्टम से आप जो भी बनाना अंडर पास ना ओवर पास 100% आपका रेलवे का मंत्रालय से अगर ये चीज बन गए तो सबके लिए सहूलत हो जाता. क्योंकि ऐसा सालों सालों भी चले आ रहा मगर स्टेट गवर्नमेंट कोऑपरेशन देने का वो उसको फॉलोअप करने का मुश्किल से नहीं हो रहा काम. ये चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट है. कई जगह पे अंडरपास में पानी जमा होके चार चार महीने छः छः महीने भी पूरा रास्ता बंद हो जा रहा. वो भी आपका ध्यान में रख ले के अंडरपास के लिए एक स्पेशल डिजाइन बनाना, नहीं तो ये ऊपर से अगर ब्रिज बनाए तो पूरा आम जनता के लिए ये वहाँ पे कोई फार्मर्स के लिए जाने के लिए भी बहुत सारे दिक्कत हो रहा. ये बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है. ये चीज़ के लिए आपका रेलवे मंत्रालय आपका रेलवे मंत्री जी स्पेशल फोकस करके तेलंगाना स्टेट के अंदर बहुत सारों से बहुत प्रोजेक्ट्स भी पेंडिंग में हो रहा. अभी नया जो रेलवे लाइन बना है उसके अंदर भी अंडर पासेस में पूरा अभी छः महीने से पानी जमा हो गया, वो निकलने के लिए बहुत मुश्किल हो रहा. वो लोग फिर दोबारा जाने के लिए भी रास्ता नहीं मिल रहा. ये बहुत इम्पॉर्टेंट है. ये आप थोड़ा ध्यान रख ले के आप मौका दीजिए सब. हमारा स्टेट के हमारा नया स्टेट है, नया स्टेट के अंदर भाई ज़्यादा से ज़्यादा यही प्रॉब्लम ज़्यादा है. आप मदद करके इसको सॉल्व करने का हमारा रिक्वेस्ट है सर. थैंक यू सर, थैंक यू सो मच. श्री सुनील तातकरे जी.